हेलो अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मैं हूं डॉक्टर रमेश कुमार और आज मैं आपको बताऊंगा कि पुराने से पुरानी खांसी या नज़ला या ज़ुकाम या जो आजकल कोरोना वायरस का सीज़न चल रहा है उसमें मैं कौन कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन्स अपने क्लिनिक पर यूज़ करता हूं या पेशेंट्स को देता हूं, जिससे मेरे पेशेंट्स जो है ना वो बिल्कुल ठीक हो जाता है या उसको खांसी में बहुत अच्छा रिलीफ मिल जाता है, उसके बारे में मैं बताऊंगा। तो आइए मैं आपको बताता हूं कि मैं अपने क्लिनिक पर कौन कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन्स कोरोना वायरस में पेशेंट्स को देता हूं। पहली जो मेडिसिन्स मैं पेशेंट्स को देता हूं वो है नक्स वोमिका 1 एम। नक्स वोमिका 1 एम में जो मैं 3 ड्रॉप्स रात को खाने के बाद मैं देता हूं पेशेंट्स को, उसको फिर 24 घंटे वेट करवाता हूँ। 24 घंटे के बाद जो है वो दूसरी मेडिसिन देता हूँ, वो है ट्यूबरक्लोनियम। ट्यूबरक्लोनियम भी मैं सेम 1 एम में 3 ड्रॉप रात को खाने के बाद मैं देता हूँ। और उसके बाद जो तीसरी मेडिसिन्स मैं देता हूँ वो 24 घंटे के बाद देता हूँ, वो है सोरानियम। सोरानियम भी मैं जो है ना वो भी सेम 1 एम में 3 ड्रॉप्स रात के टाइम थोड़े से पानी के साथ देता हूँ और कम से कम 24 घंटे पेशेंट्स को वेट करवाता हूँ। उसके बाद जो मेडिसिन देता हूँ वो है नेट्रम सल्फ़। नेट्रम सल्फ़ भी मैं सेम 1 एम में 3 ड्रॉप्स रात को खाने के बाद देता हूँ। उसके 24 घंटे के बाद 24 घंटे पेशेंट्स को वेट करवा के उसके बाद जो मैं मेडिसिन्स कॉम्बिनेशन में देता हूँ वो मैं आपको बताऊँगा वो किस तरीके से देता हूँ। उसके बाद मैं पेशेंट्स को ब्रोनिया 200 में डेली एक खुराक देता हूँ। ब्रोनिया 200 एक खुराक या रात में या सुबह में 3 ड्रॉप्स कुछ पानी के अंदर घोल के देनी है। उसके बाद में एपिकॉक और एंटीमोनियम टार्ट जो है ये दोनों 30 पोटेंसी में 3 टाइम थोड़े से पानी से मिक्स करके मैं यूज़ करवाता हूँ, जिससे मेरे पेशेंट्स को कोरोना वायरस या पुराने से पुरानी खांसी में बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिलता है और पेशेंट्स जो है बहुत ही अच्छा महसूस करता है और अच्छा रिलीफ मिलता है। ओके गाइस, थैंक यू।